ویلکم بیک ٹو پاکستان آج رات۔ ناظرین، پروگرام میں آج ہم بات کر رہے ہیں کراچی کی صورتحال پر۔ ٹارگٹ کلنگ میں پچھلے 24 گھنٹوں میں 10 افراد کو شہید کر دیا گیا ہے۔ اگر اس کو اس وقت نہیں روکا گیا، اگر حکومت نے اہم اقدامات نہیں لیے، تو ممکن ہے کہ اس میں مزید اضافہ ہو۔ جیسے کہ ہم نے آپ کو ہسٹری دکھائی کہ پچھلے 3 سالوں میں کس حد تک خون کی ہولی کراچی میں کھیلی گئی ہے۔ آج ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں سید علی اوسط صاحب، آپ سیکرٹری پولیٹیکل افیئرز ہیں مجلس وحدت مسلمین کے۔ بہت بہت شکریہ آپ نے سی این بی سی پاکستان کے لیے وقت نکالا اور پروگرام میں ہمیں جوائن کیا۔ ہمارے دوسرے گیسٹ ہمیں جوائن کر رہے ہیں مفتی نعیم صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ مفتی نعیم صاحب، آپ نے سی این بی سی پاکستان کے لیے وقت نکالا۔ اور شرمیلا فاروقی صاحبہ ہمیں جوائن کریں، ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر، آپ کا میں خاص طور پہ شکریہ کرنا چاہوں گا شرمیلا، کیونکہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی کے حالات بگڑتے ہیں، ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے، تو زیادہ تر جو ذمہ دار لوگ ہیں وہ بھاگ جاتے ہیں، میڈیا کا سامنا نہیں کرتے۔ بٹ آپ نے پچھلے سال بھی جو ہے ٹاک شوز میں شرکت کی اور آج بھی آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں حکومت کا پوائنٹ آف ویو پیش کرنے کے لیے، تو اسی لیے آپ کا میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں پروگرام میں شریک ہونے کے لیے۔ اور سروت اجاز قادری صاحب، سربراہ سنی تحریک، وہ بھی ہمیں جلدی پروگرام میں جوائن کریں گے۔ پروگرام کا آغاز میں آپ سے کرنا چاہوں گا سید علی اوسط صاحب، یہ کیا سلسلہ ہے؟ ایک دفعہ پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹارگٹ کلنگ شروع ہو گئی ہے۔ میں نے پہلے بھی بیان کیا کہ نوعیت اس دفعہ ڈفرینٹ ہے، پہلے پولیٹیکل نظر آ رہی تھی، اس دفعہ سیکٹیرین ہے۔ کیا گروپس جو ہے مختلف فرقوں سے تعلق رکھنے والے وہ آپس میں لڑ رہے ہیں، یا کوئی تیسری قوت ہے جو کہ لڑوانے کی کوشش کر رہی ہے ان فرقوں کو آپس میں؟ بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع فراہم کیا۔ اس سوال سے میں سب سے پہلے یہ بات کہنا چاہوں گا، اور میں ہمیشہ جہاں کہیں بھی مجھے موقع ملتا ہے میں یہ بات ضرور ہائی لائٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں، کاش کہ ہماری حکومت اور ہمارے وہ سارے سیکیورٹی ادارے اور ایجنسیاں اس وقت یہ اقدام کر لیتی ہیں، اس وقت وہ جاگ جاتی ہیں جب پاکستان میں پہلی بار کھلے بندوں فرقہ وارانہ نعرے لگائے گئے تھے کہ کافر کافر شیعہ کافر، اگر اس وقت اس کو قابو پا لیا جاتا اور اس کو محسوس کیا جاتا ہے یہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف یہ نعرہ ہے، یہ کسی ایک فرقے کے خلاف نہیں ہے بلکہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف یہ نعرہ ہے، تو آج ہم اس جگہ نہیں کھڑے ہوتے جہاں آج ہم فیس کر رہے ہیں یہ مسائل، یہ پرابلمس ہم فیس کر رہے ہیں۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری ذمہ داری یہ حکومتوں پہ عائد ہوتی ہے، سابقہ حکومتوں پہ بھی اور موجودہ حکومت پہ بھی، سابقہ سیکیورٹی اہلکاروں پہ اور ایجنسیوں پہ بھی اور آج کے سیکیورٹی اہلکار اور ایجنسیوں پہ بھی یہ پوری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ انہوں نے اس کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینکنے کا کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے، انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس کو کوئی پلان نہیں کیا، بلکہ اس وقت جو لوگ نعرہ لگا رہے تھے ان میں سے بہت سارے وہ لوگ تھے جن کو جہاد کے نام پہ بھرتی کیا جاتا تھا اور جہادی گروپ کے شکل میں ان کو افغانستان اور بعد میں۔ علی اوسط صاحب، آپ جو بات کر رہے ہیں وہ 100% درست ہے، لیکن دیکھیں نعرے ایک طرف سے نہیں لگتے، نعرے تو دونوں طرف سے لگتے ہیں۔ جو لوگ ہلاک ہو رہے ہیں وہ بھی کسی ایک فرقے سے تعلق نہیں رکھتے، کبھی کہ میں نے پہلے بتایا کبھی کسی سنی کو مار دیا جاتا ہے، بریلوی ہو، دیوبندی ہو، پھر شیعہ کو مار دیا جاتا ہے، تو یہ تو پورے ملک میں ہے، ہر فرقہ میں ہم دیکھیں، ہر فرقے سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہے اس وقت ہلاک ہو رہے ہیں۔ میں نے آپ سے یہ سوال کیا تھا، کر کون رہا ہے؟ یہ آپس میں لڑ رہے ہیں یا کوئی تیسری قوت ہے جو لڑانے کی کوشش کر رہی ہے؟ جہاں تک یہ بات ہے، دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں، جو یہ اس کے آپ روٹ کاز کو تو آپ کو دیکھنا چاہیے نا، صرف شاخوں کو دیکھیں یا اوپر اوپر بات کر لیں اور اپنی رائے دے دیں تو میرے خیال میں مناسب نہیں ہے۔ روٹ کاز جو ہے وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں یہ تیسری قوتیں بھی شامل ہیں جنہوں نے اس وقت اپنے افغان وار کی وجہ سے، انہوں نے اپنے مفادات کی وجہ سے انہوں نے بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ جہاد کے نام پہ بھرتی کیا، اور اس میں پاکستان کی حکومتیں بھی ملوث رہی ہیں، لیکن بعد میں ان کو ڈی ویپنائز نہیں کیا گیا بلکہ ان کو آزاد چھوڑ دیا گیا، اور وہی لوگ پھر پاکستان کے شہروں میں پھیل گئے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ شیعوں کی طرف سے کبھی یہ نعرہ نہیں لگایا کسی کے خلاف، یہ تاریخ بتاتی ہے۔ تو جب وہ لوگ شہروں میں پھیل گئے اور انہوں نے افغانستان اور وہاں کے کشمیر کے بعد پاکستان کے اندر انہوں نے آ کر کے شیعوں کا قتل عام شروع کیا، دھماکے مساجد میں، دھماکے امام بارگاہ میں، دھماکے جلوس میں، دھماکے ایک ایک کر کے ٹارگٹ کلنگ، ڈاکٹرز کو مارا گیا، پھر دوسرے لوگوں کو مارا گیا، بڑے بڑے ہائی آفیشلس شیعہ کو چن چن کے مارا گیا، تو اس وقت پاکستان کی ایجنسیوں نے کوئی اقدام نہیں کیا، پاکستان کی حکومت نے کوئی اقدام نہیں کیا، لیکن جب یہ لوگ شہروں میں پھیل گئے اور یہ خانقاہوں پہ دھماکے کرنے لگے، اور یہ جب ان لوگوں نے بازاروں میں دھماکے کرنے لگے، تو سب جاگ گئے اور سب نے پھر ان کو اب پکڑنے کی کوشش کی ہے، لیکن بہت دیر ہو چکی ہے۔ لیکن اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے اقدامات کیے جائیں مشکل کام نہیں ہے، اور یہ حکومت
और एजेंसियां कर सकती हैं अगर ये चाहें। मुफ्ती नईम साहब, जो बात की अली औसत साहब ने उसका भी आप जवाब दे दें, और इसके अलावा ये भी बताएं कि इस शहर में क्या हो रहा है। पिछले साल भी हमने आपसे बात की थी, उस वक्त हम देख रहे थे कि सियासी नौयत की किलिंग हो रही थी, लसानी नस्ली बुनियाद पर हो रही थी, और अब हम देख रहे हैं कि इससे भी ज़्यादा डेंजरस एक चीज़ शुरू हो गई है कि फ़िरकों के नाम पर कत्लो गारत हो रहा है। क्या हो रहा है इस शहर में मुफ्ती नईम साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इसकी मजम्मत करता हूँ कि टारगेट किलिंग चाहे शियों की हो, सुन्नियों की हो, उर्दू बोलने वालों की हो, पठानों की हो, किसी तबके से भी ताल्लुक़ रखती हो, इसकी वजूहात क्या हैं और ये ख़त्म क्यों नहीं हो रही। सबसे पहली बात, सिर्फ फ़िरका वारियत ही नहीं, बहुत सारे मसाइल हैं। सबसे बुनियादी बात यह है कि जब टारगेट किलिंग हो रही थी चंद थोड़े अरसे पहले, तो चीफ जस्टिस साहब खुद तशरीफ़ लाए यहाँ पर और उन्होंने अपनी अदालत लगाई और 15 दिन लोगों का वक्त ज़ाया किया और खूब समाज की और समाज करने के बाद एक ऐसा फ़ैसला किया जिसको सुनकर दुनिया और आवाम हंसती रही। अगर चीफ जस्टिस साहब 15 दिन जब यहाँ रहे, टारगेट किलिंग पकड़े भी गए, उनके बारे में कोई फ़ैसला नहीं दिया, तो सबसे बड़ी वजह तो हमारे यहाँ हमारी अदालतों का निज़ाम बिल्कुल ख़राब है, नाकिस है। टारगेट किलर पकड़े जाते हैं, 10-10 साल केस चलता है, मुजरिम जो है बरी होकर निकल आता है, नतीजा ये होता है कि फिर उसके बाद जो है वो अदालतें जो हैं उनको सज़ा नहीं दे पाती, तो ये नतीजे चलते रहते हैं। आप इसके मुकाबले में सऊदी अरब को लीजिए, सऊदी अरब में अगर कोई भी कत्ल करता है तो उसको सज़ा फौरन मिलती है। और मैं आज भी दावे से कहता हूँ, अगर हमारी अदालतें सही माना के अंदर सज़ाएँ दे दें और मुजरिम को 1 हफ्ते के अंदर सज़ा दे दें और खुले चौराहों पर उनको लटका दें, सिर्फ 3 आदमी को लटका दें, तो मैं समझता हूँ टारगेट किलिंग ख़त्म हो जाएगी। तो सबसे बड़ा बुनियादी कसूर हमारी अदालतों का है कि 20-20 साल केस चलते हैं, गवाह मर जाते हैं और गवाह जो गवाही देने के लिए आते हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं होता, नतीजा ये होता है कि वो गवाह जो है वो भाग जाते हैं या मर जाते हैं। कोई आदमी किसी की ज़मीन पर कब्ज़ा कर लेता है, 25-25 साल गुजर जाते हैं, उसकी औलाद की औलाद लड़ती रहती है और वो काबिज बैठा होता है, कब्ज़े की वो नहीं होती। तो बुनियादी वजह हमारा अदालती निज़ाम बिल्कुल नाकाम है। दूसरी बात है कि हमारा चंद दिन पहले एक साहब मुझे मिले कि मेरे भाई को मार दिया गया, मैं जानता हूँ कि कातिल कौन है, लेकिन वकील ये कह रहे हैं कि आपको 1 लाख रुपये देंगे जब हम आपका केस लड़ेंगे। तो सूरत हाल ये है कि वकालत का निज़ाम, अदालती निज़ाम ख़राब है। काश के हम सऊदी अरब के फैसला करने वालों को बुलाकर उनसे मशवरा कर लें कि क्या वजूहात हैं कि वहाँ क्राइम नहीं होते, वहाँ जराइम नहीं होते। आज दुनिया के अंदर सबसे कम जराइम वहाँ हो रहे हैं, उसकी वाहिद वजह वहाँ अदालती निज़ाम बहुत अच्छा है। ठीक है, दूसरी बात यह है जी कि हमारे यहाँ जितनी तंजीमें हैं, चाहे वो सियासी हों या मजहबी हों, सियासी तंजीमों में अमल कमेटी मुत्तहिदा, MQM और उसके अलावा जितनी सियासी तंजीमें हैं, सब ने अपनी अपनी अस्करी तंजीमें बनाई हुई हैं और वो ये समझते हैं कि हमें अपनी बका के लिए ये ज़रूरी है कि हम इन तंजीमों को रखें, ताकि अगर अपने मुकाबिल अगर कोई शोर करे ना माने तो हम उसको कत्ल कर दें। और उसके अलावा मजहबी तंजीमों में भी सिपाही साहबा है, सिपाही मोहम्मद है, तहरीक जाफरी है और दूसरी जो तंजीमें हैं, सालों के सालों ने अपनी अस्करी विंग बनाई है। जब तक ये अस्करी विंग नहीं ख़त्म की जाएगी तो ये कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। ठीक है, तीसरी वजह यह है कि जब पुलिस पकड़ती है और पुलिस पकड़ने के बाद उनको लाती है तो कभी किसी मजहबी तंजीम का फोन आ जाता है, कभी किसी सियासी तंजीम का फोन आ जाता है और IG साहब के पास उसको छोड़ दो, ठीक है, फिर उनको छोड़ना पड़ता है। और दूसरा पॉइंट आपका ये था कि अगर अदालत में भी केस चला जाता है तो अदालत में भी सालों साल तक केस वो चलता रहता है, पुलिस के निजाम। मुफ्ती साहब, आपने अपनी बात मेरे ख्याल से क्लियर कर दी है, मैं चाहूंगा कि इन तमाम चीजों का जवाब जो है शर्मिला फारूकी साहिबा से मैं ले लूं। आपको सस्ता ना किया जाए। शर्मिला फारूकी साहब, मैं काफ़ी सारे सवाल आपके लिए इकट्ठे हो गए, लेकिन पहले तो मैं आपसे जानना चाहूंगा इस वक्त हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, क्योंकि ये बड़ा बुनियादी और बड़ा अहम सवाल है कि कर कौन रहा है। ये आपस में ही ग्रुप्स लड़ रहे हैं जो कि मुख्तलिफ फिरकों से ताल्लुक रखते हैं या कोई तीसरी कुव्वतें लड़ाने की कोशिश कर रही है, इसको आइडेंटिफाई कर पाए अब तक नहीं कर पाए आप लोग? शहजाद साहब बहुत शुक्रिया।
पहले तो मैं मुफ्ती नईम साहब की बात को बिल्कुल सराहना चाहूँगी जहाँ पर उन्होंने अदालतों की बात करी, और इनकी बात बिल्कुल सही है कि बुनियादी जिम्मेदारी अदालतों की जानिब से आती है कि जो मुलजमान पकड़े जाते हैं, जिनके ऊपर शवाहिद भी मौजूद हैं, उनमें अगर दो तीन को ही सज़ाएँ मिल जाएँ तो माशरे में एक डेटरेंट ज़रूर क्रिएट होगी, लेकिन आज तक हमने ये देखा नहीं है। इसमें दो तीन वजूहत ये भी हैं, इसमें से एक बुनियादी वजह ये भी है कि प्रोसिक्यूशन में भी वीकनेस है, इस बात को भी एडमिट करना चाहिए जहाँ पर हमारी गलती है। लेकिन बाय एंड लार्ज हमने ये देखा है कि जहाँ पर शवाहिद भी दिए गए हैं, जहाँ पर एविडेंस भी है, वहाँ पर मुकदमात इतने देर तक वो ज़ेर अल्तवा होते हैं कि फिर वो ज़मानतें हो जाती हैं, जो कानून में लिखा हुआ है कि अगर आपका मुकदमा नहीं चलता है कई सालों तक तो आप यू आर इंटाइटल्ड टू बेल, और फिर वो बाहर निकलते हैं और फिर वो धंधनाते फिरते हैं और फिर और कत्ल वगारत फैलाते हैं। अब आपने पूछा कि इस वक्त हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, क्या कोई लोग आइडेंटिफाई हुए हैं। देखिए, आज तकरीबन कोई 34 के करीब गिरफ्तारियां हुई हैं। ये एक बात तो बिल्कुल तय है कि ये सेक्टेरियन वायलेंस है इस वक्त, और इस वक्त जो हमारी अहले तशी बरादरी है उसको टारगेट किया जा रहा है। मैं ज़्यादा कहने के तो मजाज नहीं उस वक्त, क्योंकि जो लीड्स हैं पुलिस के पास और जो शवाहिद हैं और जिन लीड्स को फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि मैं बात करके आई हूँ, कुछ इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ, मैं मुझे इजाज़त नहीं है कि मैं उनको इस वक्त आपके सामने कहूँ। लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगी कि 10 जनवरी को मकबूल साहब एक वकील थे जिनको कत्ल किया गया, और उसके बाद कुछ और फिर कुछ कत्ल हुए, फिर पिछले दिनों 4 वकला के ऊपर जानलेवा हमला, उसमें 3 जो हैं अगेन वो बेचारे हलाक हुए, जहाँ भाग हुए और 1 ज़ख्मी हुआ। ये एक चेन ऑफ इवेंट्स है और इसमें कहीं ना कहीं एक कड़ी मिलती है। रहमान मलिक साहब का जो स्टेटमेंट है उसको भी आप ज़रा गौर से सुने और समझें कि इसमें कहा गया है कि जी हम उन लोगों को मॉनिटर कर रहे हैं, कुछ निशानदियाँ हुई हैं, और जो एक फॉरेन एलिमेंट जो एक हाथ है, एक तीसरा हाथ, उसको भी हम रद्द नहीं कर सकते। आफ्टर ऑल ये फंडिंग कहाँ से होती है, ये असला तो कहाँ से आता है, कौन इनको करता है, ये भी एक चीज़ें हैं। समीरा, ये बड़ी अजीब सी स्टेटमेंट नहीं है रहमान मलिक साहब की कि हम मॉनिटर कर रहे हैं इनको? अगर कत्लो गारत इस हद तक पहुंच चुका है कि एक दिन में 10 लोग मुझे हलाक हो रहे हैं, तो उसको मॉनिटर करने की जरूरत है या वहाँ पर जो है एक्शन लेने की जरूरत है? मुझे कम्प्लीट करने दीजिए, क्योंकि मैं बड़े सोच समझ के और बड़े नापे तुले अल्फाज में बोल रही हूँ। मैं ऐसी कोई बात नहीं कहना चाहती जहाँ पर जो लीड्स हैं पुलिस के पास उस पर कोई मसला आ जाए या कोई ऐसी बात मैं कह दूं जिससे मजीद इश्तियाल फैले। जी देखें, रहमान मलिक साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी थी पिछले दिनों और मैं उसका हवाला ज़रूर देना चाहूँगी। उन्होंने कहा था कुछ कलदम तंजीमें भी आपस में मुतहरक हो रही हैं, प्लीज़ दिस इज़ वेरी वेरी सीरियस। और मैं आपको बड़ा एक बल्कि खुले तरीके से बताना चाह रही हूँ कि इसमें कुछ ऐसे सीरियस इश्यूज़ हैं। यहाँ तक भी बात की गई है कि कोई हाई प्रोफाइल पर्सनालिटी को भी टारगेट किया जा सकता है आइंदा आने वाले दिनों में। इस वक्त कराची बड़े हाई अलर्ट के ऊपर है। आज जो अल्ताफ हुसैन साहब का स्टेटमेंट आया है कि जो आम पब्लिक है उसको भी अलर्ट रहने की ज़रूरत है और इकदाम उठाने की ज़रूरत है। देखिए, हमें ये नहीं पता होता आजकल के ज़माने में कि हमारे लेफ़्ट और राइट नेबर्स में कौन रह रहा है, हम इतने लातालुक हो गए हैं। ये बहुत अहम चीज़ है कि हम खुद भी बड़े विजिलेंट रहें और देखें आसपास कोई गैर मामूली एक्टिविटी तो नहीं हो रही। और यहाँ पर दो मौजूद उलमा कराम बैठे हैं और मेरी इनसे गुजारिश होगी कि इन्होंने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है, ख़ास तौर पे मुफ्ती नईम साहब ने। और मैं ये कहना चाहूँगी कि जब उलमा कराम मैसेज देते हैं लोगों को कि जी विजिलेंट रहें और पुरअमन रहें, क्योंकि हमारे यहाँ एक तो इनटॉलरेंस बहुत बढ़ गई है, चाहे वो सियासी जमातों में हो चाहे वो मजहबी जमातों में, हम टॉलरेट नहीं करते और फौरन जो है हथियार उठा लेते हैं। और ये बात भी हकीकत है कि कराची में बेतहाशा असला है। देखिए, लाइसेंस लोगों से तो हम असला वापस ले लेंगे, लेकिन जब डी वेपनाइजेशन की बात करते हैं तो हमें वो असला वापस चाहिए जो अनलाइसेंस है, जो गैर कानूनी तौर पर लोगों ने जमा कर रखा है। इस पॉइंट पर एक ब्रेक लेना है, मैं चाहूंगा इस ब्रेक के बाद हम इस गुफ्तगू को जारी रखें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक पॉइंट रेज किया था मुफ्ती नईम साहब ने, वो ये था कि 15 दिन तक जो है अदालत यहाँ लगी रही और कराची के हाल पर जो है बड़ी गहरी गुफ्तगू हुई, लेकिन कोई नतीजा उसका खास नहीं निकला। और अगर कोई नतीजा निकला है तो क्या हुकूमत वक्त को उससे कोई फायदा हुआ या नहीं, इस पर भी हम बात करेंगे। बाज़ाहिर तो हमें यह नजर आया कि उस अदालत लगने के बाद कत्लो गारत बंद हो गया था, लेकिन ऐसा लगता है कि वो टेम्प्रेरी था और किसी वक्त भी ऐसा लग रहा था यह फिर शुरू हो जाएगा, और इस महीने में हमने देखा है उसकी शुरुआत हो चुकी है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हम मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।